आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने परिवार में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि जो छत पे गैप हो जाता है उस गैप को कैसे रोके, या जो कहते हैं सीलन आती है, छिद्र हो जाता है, मतलब क्रैक आ जाता है, तो क्रैक को कैसे रोके। तो हम लोग लाए हैं एक एशियन पेंट का है रक्षा, रैन रक्षा। तो इसको लगाने की विधि क्या होती है तो आइए दिखाते हैं। सबसे पहले क्या करना है, इसको खोल लेना है, फिर आपका जहाँ पे गैप है उस गैप को ऐसे लगाना है, मतलब पेंट की तरह ही पेंट करना है। बहुत आसान है आपको रैन रक्षा लगाना, क्योंकि इससे आपकी क्या होगी, सीलन रुकेगी, आपका जो क्रैक है वो क्रैक बंद होगा, आपके मकान में क्रैक नहीं आएगा। तो करना कुछ नहीं है, बहुत आसान तरीका है इसको लगाने के लिए। सिर्फ बाल्टी पे खोलिए और पेंट लगाइए और ब्रश लीजिए, ब्रश की सहायता से जैसे पोता जाता है ऐसे पोतिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें।